नमस्कार दोस्तों, मेडिसिन रिव्यूज में आपका स्वागत है। पेश करो कोल्ड फ्रेश प्रो टैबलेट का रिव्यू। कोल्ड फ्रेश प्रो टैबलेट सबसे ज़्यादा इस्तेमाल की जाने वाली एंटी एलर्जिक टैबलेट है। ये बहुत फेमस है। ये फेमस है अपने गुणों के कारण। ये सर्दी, बुखार, सिर दर्द, बंद नाक के इलाज की बेहतरीन टैबलेट है। ये स्मार्ट लैबोरेटरीज का बेस्ट क्वालिटी प्रोडक्ट है। दोस्तों, ये 10 टैबलेट की स्ट्रिप आती है। टैबलेट येलो कलर की है। टैबलेट की साइज बहुत छोटी है। इजी टू हैंडल और इजी टू यूज है। इजी टू सॉलो है। दोस्तों, कोल्ड फ्रेश प्रो टैबलेट बिल्कुल भी नासेन नहीं है। ये जनरिक है, ओटीसी मिलती है। दोस्तों, ये लोगो देखिए यहाँ पे। ये इंडिकेट करेगा कि आपने ओरिजिनल कोल्ड फ्रेश प्रो टैबलेट खरीदी है। दोस्तों, ये बहुत सस्ती, इसकी कीमत है सिर्फ 40 रुपीज़। देखते हैं कोल्ड फ्रेश प्रो टैबलेट का कंपोजिशन। दोस्तों, कंपोजिशन देखने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कीजिए और बेल आइकन को भी दबाएं, जिससे आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको फ्री में मिल सके। कोल्ड फ्रेश प्रो टैबलेट का कंटेंट है 500 मिलीग्राम पैरास्टामोल, 5 मिलीग्राम फेनलेप्रिन, 50 मिलीग्राम कैफीन और 25 मिलीग्राम डाइफेनहाइड्रामाइन। यह नॉन ड्राउजी फार्मूला है। बेस्ट एंटी एलर्जिक है। ये सर्दी, जुकाम, एलर्जी से तुरंत राहत देता है। स्ट्रॉन्ग एंटीपायरेटिक है, बुखार कम करती है। कोल्ड फ्रेश प्रो टैबलेट में कैफीन है, इससे नींद नहीं आती। दोस्तों, प्रिकॉशन में ये कहूँगा, इसे डॉक्टर की सलाह से ले। अवॉइड सेल्फ मेडिकेशन। ये प्रेगनेंसी में और लैक्टेशन में सेफ नहीं है। ये टैबलेट लेते समय अन्य पैरासीटामोल की टैबलेट ना ले, जिससे ओवरडोज हो सके। दोस्तों, ओवरडोज से लिवर डैमेज भी हो सकता है या बदन पे सूजन या रैशेज आ सकते हैं। कुल मिलाकर देखा जाए तो ये बेस्ट कंपोजिशन है। ये सेफ है, इफेक्टिव है। इसकी मात्रा है सुबह शाम एक टैबलेट। अगर आपको वीडियो पसंद है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद।